citrate and sodium citrate. Citrate is the preferred anticoagulant most test of the coagulation system. क्या करता है? Calcium is added in the citrated plasma. Plasma to override the effects of the citrate and enable the coagulation system to function. Anticoagulant activities achieve the forming ionic bond. उसके साथ bond बना लेता है और उसको उसके बाद जो है वो coagulate नहीं हो सकता. Because it has a low toxicity, citrate is also preferred for collection of the whole blood to be used for transfusion reactions के अंदर, यानी कि blood transfusion reactions के अंदर. जब आपने किसी को ब्लड डोनेट करना है या उसमें से प्लाज्मा निकालना है फॉर द बर्न पेशेंट एंड दिस एंड दैट, वी यूज द साइट्रेट इन दैट पर्टिकुलर पेंट. अच्छा जी, नेक्स्ट वन हमारे पास जो एंटीकॉगुलेंट अवेलेबल है लैब के अंदर होता है या हम यूज करते हैं वो ऑक्सीडेट है. उसके साथ लिथियम के साथ है, अमोनियम के साथ है एंड दी पोटेशियम के साथ है. फ्यूल लेबोरेटरी टेस्ट के लिए हम इसको यूज करते हैं. ऑक्सीडेट इज द एंटीकॉगुलेंट, सोडियम क्लोराइड यूज that are used for glucose and the lactate assay. Generally, oxalate distort the morphological feature of the WBC and the RBC. One must very careful by utilizing the all sorts of the anticoagulants. ठीक है? Because why we are so much careful by using the anticoagulant? Why we are physically use that anticoagulant? Physically use means with no calculation. Whether we took take a one pinch of the powder. Form without making any sort of its solution or concentrated solution or dilution, or whether we use the concentrated solution or the dilution without any expertise. Because when we add the anticoagulant inside the blood in large amount, they will cause the crenation deformities of the RBCs, or maybe cause the hemolysis of the RBCs. And ultimately, the specimen is not used for the analysis. And ultimately, that is a waste of time. And ultimately, definitely, it will cause economic loss to that particular farmer who have the herd of the 100 animals or 200 animals. And if we use the anticoagulant and undermine, definitely, also they will cause the hindrance in the coagulation. The blood will not coagulate properly and we cannot get the, if we require the plasma or the serum, we could not get the whole plasma and serum apparently. So that is why the use of the particular anticoagulant is very much important. And nowadays in the modern area of the diagnostic technology, the anticoagulant coated, yeah, उसको हम जो है वो स्पेसिफिक ट्यूब कहते हैं इन विच वी कलेक्ट द ब्लड एंड इन दैट पर्टिकुलर एंटीकोगुलेंट कोटेड ट्यूब्स वी हैव मे बी द हेपरिन मे बी द ऑक्सलेट्स इन दैट एंड ओनली वन टू टू ड्रॉप्स बट दैट वन टू टू ड्रॉप्स ऑफ यू कैन नॉट सी दैट पर्टिकुलर ड्रॉप दैट इज प्रेजेंट इन साइड दैट इज प्रेजेंट इन द वॉल ऑफ दैट कोटेड ट्यूब जब वेन यू टच द बॉटम ऑफ दैट anticoagulant tube, you saw the few condensed type of bubbles inside that particular tube. So these are the solutions, maybe the oxalate, maybe the heparin, of the dilution of that particular anticoagulant. Understood? Achha. Next hamare paas jo hai, wo hai heparin. वेरी मच कॉमन लिथियम अमोनियम के साथ आता है. ये अब देखें स्पेसिफिक हो गया. एक्टिवेट्स द थ्रोम्बिन, समटाइम्स कॉल्ड थ्रोम्बिन 3. वी विल डिस्कस इन डिटेल इन व्हेन वी रीच इन द कोगुलेशन पाथवेज और दिस एंड दैट. व्हाट इज द रोल ऑफ द एंटी थ्रोम्बिन, हाउ द कोगुलेशन कैस्केड फॉर्म, हाउ द सीरीज ऑफ कैस्केड रिएक्शंस आर देयर टू मेक द ब्लड कोगुलेशन, क्लासिकल पाथवेज और अल्टरनेटिव पाथवे, यू आर ऑलरेडी वेल अवेयर इन योर जनरल पैथोलॉजी क्लासेस. So, which then inhibits the activities or activity of the several coagulant factors, it also form an ionic bond, calcium ke saath banata hai. Use of the several specific laboratory assays such as blood gas analysis ke liye. Ab blood gas analysis ke liye aap EDTA use nahi kar sakte, oxalate use nahi kar sakte. Curves, maybe you can utilize the EDTA, but that will cause some sort of hindrance in the test. And you require a specificity in your test to reach the ultimate diagnosis or to solve the puzzle. That is why you cannot take any sort of chance or any sort of blunder. You major advantages heparin ke kya hain, hum dekh sakte hain ki morphological feature disturb nahi karta,
ठीक है जी, सॉरी डिसएडवांटेजेस अल्टर कर देता है उसकी WBCs को, क्लॉटिंग फैक्टर्स को स्लो जो है वो लेके आता है वहां पर, और प्लेटलेट्स को भी जो है वो क्लंप की फॉर्मेशन बना देता है। प्लाज्मा हैज टू मेजर कंपोनेंट्स, द वाटर एंड द वॉल्यूम ऑफ दैट पर्टिकुलर सॉलिड्स। तो वाटर कितना है, 95% है, 100 ml प्लाज्मा के अंदर 95 ml वाटर होगा, और सॉलिड 5 से 8% है, डिफरेंट होते रहते हैं डिपेंडिंग अपॉन द स्पीशीज एंड टाइप। तो मोस्ट सॉलिड्स आर प्रोटीन एज वेट पर वॉल्यूम, अदर सॉलिड्स आर ग्लूकोज, यूरिया, इलेक्ट्रोलाइट्स एंड द अदर केमिकल। यही यूरिया, इलेक्ट्रोलाइट और जो अदर केमिकल्स हैं, यही जब डिस्टर्ब होते हैं बॉडी में ड्यू टू एंटीजन, ड्यू टू एनीथिंग एल्स, यही डिजीज की तरफ लेके चलते हैं पेशेंट को, और वो जब क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम आता है। तो डॉक्टर्स कहते हैं, अभी आप जब अगर डॉक्टर के पास या फिजिशियन के पास जाते हैं तो वो यही कहता है, हाँ जी इसका ब्लड कलर लो, इसका जो है यूरिन करा लो, दिस एंड दैट, टू रीच द अल्टीमेट डायग्नोसिस। और जो पैथोलॉजिस्ट है, क्लिनिशियन है, वो इनकी बेस पर अपनी जो है वो काम करता है बाय यूज ऑफ द लेबोरेटरी टेस्ट एंड प्रोसीजर्स। सीरम इज अ फ्लूइड कंपोनेंट ऑफ द ब्लड दैट इज हार्वेस्टेड आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन, और मे नॉट बी हार्वेस्टेड आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन, यू कैन नॉट, देयर इज नो नीड फॉर द सेंट्रीफ्यूगेशन, आप उसके बगैर भी हल कर सकते हैं, उसको निकाल सकते हैं। द क्लॉटिंग इन्वॉल्व द प्लेटलेट्स एंड कॉगुलेशन प्रोटीन्स टू गेट द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ द सीरम फॉर द क्लॉटिंग सैंपल। सेंट्रीफ्यूगेशन शुड नॉट बी स्टार्टेड प्रायर टू द रिट्रैक्शन ऑफ द क्लॉट, ठीक है, आफ्टर द रिट्रैक्शन ऑफ, रिट्रैक्शन मीन जब ब्लड क्लॉट होना शुरू हो जाता है, डेफिनेट उसके अंदर फिब्रिनोजिन मौजूद है, ठीक है, एंड व्हेन व्हेन यू लाइस दैट फिब्रिनोजिन डेफिनेटली ब्लड कैन नॉट क्लॉट, एंड व्हेन द ब्लड इज रिट्रैक्टेड इन द फॉर्म ऑफ अ सिंगल पीस, डेफिनेटली दे विल लूज सम सॉर्ट ऑफ कंपोनेंट, एंड दैट लूज ऑफ सम सॉर्ट ऑफ कंपोनेंट इन द फॉर्म ऑफ द सीरम व्हिच कंटेन द एंटीबॉडीज। इफ सैंपल आर सेंट्रीफ्यूज प्रायर टू क्लॉट रिट्रैक्शन, सम सीरम विल हैपन इन अ सॉफ्ट एंड फिब्रिन क्लॉट। We do not need any sort of clot into the centrifuge tubes and to centrifuge to get the sample. We need a crystal clear or some sort of pale fluid. So wait with in summer season, wait 5 to 10 minutes, and in winter maybe it will, you will get the serum after 15 to 20 minutes at the test tube while making on the rack at 45 degree angle. Serum has essentially the same composition as the plasma, except serum does not contain the most of the coagulation protein. हाँ जी, इसका मुझे कोई आंसर दें कि ये जो मैं लाइन इंडिकेट कर रहा हूँ कि coagulation protein जो है उसके अंदर आपको नहीं मिलेंगी, या फिब्रिनोजेन या फिब्रिनोलाइसिन आपको नहीं मिलेगा सीरम के अंदर। आसम मंजूर मुझे ये बात बताएगा कि ऐसा क्यों है। आसिम मंजूर, आसिम मंजूर आ रही नहीं पता। हाँ जी, क्या कह रहे हैं? आसिम मंजूर क्या कहा है बेटे आपने? बिलाल बास ने तो नहीं पता, अभी अच्छी ज्वाइन बात की। है, अभी ज्वाइन की, बड़ी अच्छी बात है पुत्र, माशाल्लाह 3:25 पे ज्वाइन की क्लास को, लिख लिया मैंने तेरा ये भी। यार क्या तू रहा आसिम बेटा, इधर ये क्लास का आप एडवांटेज लेते रहे तो जनरल पैथोलॉजी में तो ए भी आपने ले लू ली है ना, तीसरा भी है, तो इंशाल्लाह इस बार सीसियां लगेंगी आपको, जैसा खाने में मिर्च तेज हो जाए ना उसके बाद सीसी लग जाती है, तो इंशाल्लाह आप मुझे उस साइड पर मजबूर करेंगे तो इंशाल्लाह यू विल गेट इट। खुले दिल से मैं आपको इंशाल्लाह तहाइफ से नवाजूंगा, फिक्र ना करें, आपका पेपर जो है वो मुझे बताएगा क्या कुछ आपने सीखा है। जी बिलाल बास, आंसर द क्वेश्चन। सर सीरम में एक्चुअली जो ब्लड कोगुलेशन प्रोटीन इसलिए नहीं होते क्योंकि वो ब्लड के साथ क्लॉट होकर निकल गए होते हैं, तो वो निकल गए होते हैं। एक्सीलेंट, कॉमन सेंस का क्वेश्चन था कि भाई वो निकल गए हैं वहां से, वो खत्म हो गए हैं या उनकी एक्टिविटी ब्लॉक हो गई है जिसकी वजह से काम खराब हो गया। ये आपको प्लाज्मा के अंदर मिलेंगे, क्यों कि उसने जो है कोगुलेट होना ही नहीं है, जब कोगुलेट होना नहीं है तो ये आपको प्लेंटी ऑफ जो है अमाउंट जो है उसकी मिल जाए। अब इस तरह प्लाज्मा के अंदर आपको एंटीबॉडीज नहीं मिलती, आपको सीरम के अंदर मिलती हैं, ठीक है, तो वाइस वर्सा है, यही बात उसने आगे जो है लिखी हुई है।
एंड बट प्रेजेंट इन द प्लाज्मा इन इज फिब्रिनोजेन. ये देखें आगे उसकी मेजर प्रोटीन ये प्लाज्मा के अंदर आपको मिलेगी, उसमें कॉगुलेट होना ही नहीं है. ड्यूरिंग द क्लॉटिंग प्रोसेस सब्सटेंसेस रिलीज फ्रॉम द सेल आल्टर द एनालिटिक कंसंट्रेशन इन सीरम, फॉर एग्जाम्पल प्लेटलेट्स रिलीज एंड दिस एंड दैट. आगे हमारे पास अगर यूरिन सैंपल आता है तो हम उसको जो है वो कैसे देख सकते हैं. अदर देन ब्लड यूरिन इज द मोस्ट कॉमन सैंपल एनालाइज्ड इन लैबोरेटरी. एस एस लाइट विद ब्लड यूरिन मस्ट बी कलेक्टेड एंड प्रोसेस्ड प्रॉपरली बिकॉज दे हैव अ डायरेक्ट रिलेशन विद द ब्लड कंपोजिशन सॉरी ब्लड एनालिसिस एज वेल. सो यूरिन आपके पास आएगा अगेन, आप पहले तो प्रोसीजर को यूज करेंगे. फर्स्ट प्रोसीजर आर द फिजिकल एग्जामिनेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग एंड द हिस्ट्री. यूरिन का कलर क्या है, यूरिन की कंसिस्टेंसी क्या है, थिक है नहीं थिक है, डार्क कलर का है ब्राइट कलर का है. If some sort of answer लतीफ बताएंगी मुझे कि बेटा अगर यूरिन के अंदर ब्लड आ रहा है तो उसको हम क्या कहते हैं? सर उसको कहते हैं हीमोग्लोबिन. फिर सोच ला. सर इसी तरह का कुछ कहते हैं. इसी के तरह का कुछ कहते हैं. फिर सोच ला फिर चांस. चलो फिर माइक बंद करो. सर गुलदेव बताएगा. जी बेटे गुलदेव ने हाथ खड़ा किया था. हिमाचूरिया कहते हैं बेटे जी, हिमाचूरिया कहते हैं. नॉलेज को जरा अपने रिफ्रेश कर लें. ठीक है जी. अच्छा जी, टू प्रिवेंट आर्टिफैक्टल. आर्टिफैक्टल क्या होती हैं? ठीक है, फैक्चुअल चेंजेस. ठीक है, कि जो बायोकेमिकल चेंजेस तो उस यूरिन के अंदर फिर भी हो रही होंगी. कोई लाइट पास अंदर से कर रही है, कोई और चीज़ जो है उसके अंदर और जो है वो मौजूद हैं ऑक्सलेट्स की फॉर्म के अंदर, क्रिस्टल्स की फॉर्म के अंदर, जो हमें नेकेड आई से नज़र नहीं आते. तो जितना सैंपल पुराना होता जाएगा ना बेटा, उतनी हमें डायग्नोसिस के अंदर हमारी डायग्नोसिस अच्छी नहीं होगी. जितना फ्रेश सैंपल और हम क्विकली प्रोसेस कर देंगे, क्विकली बट प्रिसाइजली हम उसको सैंपल करेंगे, उतने ही हमें जो उसके रिजल्ट्स हैं वो हमें उतने ही अच्छे मिलेंगे. तो जैसे ही आपके पास सैंपल आए तो हड हरामी को साइड पर रखकर आप सैंपल को प्रोसेस करें. ठीक है जी. आपके पास देखें जो सैंपल आपके पास फ्रेश आ रहा है विद इन 30 मिनट्स कर रहे हैं, उसके रिजल्ट में भी वो ना हो जो आप 6 घंटे के बाद या घंटे के बाद प्रोसेस कर रहे हैं, और एंड सो ऑन विद 12 आवर. तो 12 आवर के बाद तो वैसे भी कोई सैंपल जो है वो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं दे सकता. अदर बॉडी फ्लूड्स के अंदर फ्लूइड फ्लूइड है, पेरिटोनियल फ्लूइड है, सिनोवियल फ्लूइड है, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड है. ये सारे के सारे चैप्टर नंबर 19 है, इसमें आपने देख लेने हैं खुद. हम भी इसको डिस्कस करेंगे, द प्रोसेसिंग एंड हैंडलिंग ऑफ द कैविटी फ्लूइड ये कैसे होती है. सिर्फ आपने देखना है, ये चैप्टर 19 को मैंने देखा है, ये अंडरलाइन किया है, इसी बुक के अंदर मौजूद है. देन द मेजर टाइप ऑफ लेबोरेटरी एसेज हम कौन सा, ये क्वान्टिटेटिव एसेज होते हैं इन द फॉर्म ऑफ द टोटल लिकोसाइट काउंट, डिफ्रेसिट काउंट, प्लेटलेट कंसेंट्रेशन. Then the defining classifier से macroscopic toxic neutrophils. ठीक है, ये जो जितनी ये condition ये जो मैं underline कर रहा हूँ ये सारी हम discuss करेंगे when we start this chapter that is called as this one erythrocyte. इसकी ये erythrocyte बनते कैसे हैं, erythrocyte जो हैं उसकी formation कैसी होती है, metabolism कैसी होती है, kinetics कैसी होती है, disorders कैसे होते हैं erythrocyte के, किन किन animals में कौन कौन सी situations होती हैं तो erythrocyte, ये सारी वही चीज़ें लिखी हुई हैं. polychromatophilic erythrocyte, poikilocyte, ठीक है, ये normal जो आप कह रहे हैं शेप है erythrocyte की, RBCs की. तो उसके लिए ऐसे टेस्ट होते हैं. देन दी क्लिनिकल केमिस्ट्री. क्लिनिकल केमिस्ट्री में डेफिनेटली जो आपके आइन्स हैं, जो आपके केन आइन्स हैं, एन आइन्स हैं, ये वो. देन क्लिनिकल माइक्रोस्कोपी, साइटोलॉजी के अंदर सर्जिकल स्ट्रोपोलॉजी, क्लिनिकल साइटोलॉजी, दीज आर ऑल. यूरिन सेडिमेंट एनालिसिस, ठीक है ना, कि यूरिया के अंदर, यूरिन के अंदर आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है, यूरिन के अंदर क्रिस्टल्स तो नहीं है, यूरिन के अंदर बैक्टीरिया तो नहीं है, यूरिन के कलर कैसा है, यूरिन का वॉल्यूम कितना है, ठीक है जी, कंसिस्टेंसी कैसी है यूरिन की, दीज आर द क्लिनिकल माइक्रोस्कोपी. क्योंकि इसके अंदर जो है वो हमें क्रिस्टल्स नजर आते हैं. क्रिस्टल्स क्यों बनते हैं, कि दोज मेटाबॉलिक एक्टिविटीज विच इज नॉर्मल गोइंग ऑन इनसाइड आवर बॉडी एंड ड्यूरिंग ब्रेक डाउन दे आर नॉट एब्जॉर्ब्ड बाय योर बॉडी ड्यू टू एनी मींस, देन दे आर प्रेसिपिटाइज्ड इन द फॉर्म ऑफ द क्रिस्टल इनसाइड द किडनी एंड पास थ्रू द यूथ्रा प्रेजेंट इन द यूरिन एंड वी विल सी अंडर द माइक्रोस्कोप व्हेन वी परफॉर्म द यूरिन एनालिसिस. अप टिल नाउ
एनी क्वेश्चन जी, किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है। एनी क्वेश्चन सर, आपने जो बोला था कि हम सैंपल हमेशा सुबह के टाइम कलेक्ट करते हैं, उसके एक बार रीजन एक्सप्लेन करते हैं। बेटा कलेक्ट की बात, कलेक्ट कलेक्ट तो बेटा लेबोरेटरी जब ओपन है तो आप अवल, तो अब तो लेबोरेटरी 24 आवर्स काम करती हैं, तो आप किसी भी टाइम को सैंपल कलेक्ट करते हैं। सैंपल कलेक्ट यानी कि किसी ऑब्जेक्ट से, आप अगर एनिमल से ले रहे हैं तो ट्राई करें कि उस एनिमल से आप जो है वो अर्ली इन द मॉर्निंग सैंपल लें। सैंपल कलेक्ट या अर्ली सैंपल से या स्पेसिमन से मुराद मेरी ये है, ये नहीं है कि आपने सैंपल आपने कल रात का लिया और सुबह सुबह जाके लेबोरेटरी को दे के आ रहे, ऐसी बात नहीं है। सैंपल को आपने अर्ली कलेक्ट करना है, अर्ली ना भी हो नो प्रॉब्लम विद दैट, फ्रेश सैंपल फिर इंपॉर्टेंस रखता है, लेकिन उसके साथ जो फिजिकल एंड हिस्ट्री है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको वो साथ जो है उसी हिसाब से ब्रीफ भी करनी है, उसी हिसाब से बताना भी है उसको कि जनाब ये हिस्ट्री इसकी साथ है। इस वजह से वो फ्रेश होगा, जो जिसकी वजह से जो भी बायोकेमिकल चेंजेस आपकी बॉडी के अंदर आ रही हैं वो उस टाइम उसके अंदर बड़ी फ्रेशली मौजूद होंगी, ठीक है, चाहे वो ब्लड का है, चाहे वो सीरम का है, प्लाज्मा का है, यूरिन का है, स्क्रीन स्क्रैपिंग है, कोई चीज उसको डिले नहीं करना। एंड इसलिए मैंने आपको असाइनमेंट दिया है कि कलेक्शन एंड डिस्पैच ऑफ द ब्लड सैंपल, तो इसके अंदर आप सारी प्रिकॉशनरी वो देखें ना, नेट पे सर्च करें, बुक्स देखें कि ब्लड को हम कैसे कलेक्ट करते हैं एज फार एज द एनिमल्स आर कंसर्न और वेटनरी प्रोफेशंस आर कंसर्न, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपने उसमें ये भी देखना है कि किस चीज के अंदर हम कलेक्ट करते हैं, कौन सी चीजें यूज होती हैं फील्ड में, क्या चीजें हैं, तो ये अच्छी खासी असाइनमेंट है, ठीक है जी। एनी क्वेश्चन सर, आपने जब टॉपिक आप ब्लड वाला बता रहे थे उसमें आपने बताया था कि जो ब्लड विदाउट हम एंटीकोगुलेंट यूज करते हैं मतलब सीरम लेते हैं, तो सर हम उसको सेंट्रीफ्यूज क्यों करते हैं? बेटा अगर तो आपका सीरम आपने जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया है उसको अच्छे तरीके से प्रेस, मैं बार बार 45 डिग्री के एंगल के आपको बात कर रहा हूँ, उस पर आपने अच्छा लिखा है, और अमाउंट ऑफ ब्लड वो 1/4 ऑफ द टेस्ट ट्यूब होती है डिपेंडिंग अपॉन द साइज ऑफ द टेस्ट ट्यूब, ये नहीं है कि 5 ml की टेस्ट ट्यूब है उसके आपने 1/4 ले लिया, उसका ब्लड भी आपको कम लेना पड़ेगा। जितनी स्लांट अच्छी बनेगी, स्लांट स्लांट तो समझते हैं ना, तिरछी पोजीशन, जितनी स्लांट अच्छी बनेगी सीरम उतनी जल्दी अच्छा आएगा। वो सेंट्रीफ्यूज इसलिए करते हैं, उस फ्लूड को सेंट्रीफ्यूज करेंगे जिसके अंदर हमें लगता है कि ये क्लियर नहीं आया, ठीक है, या जल्दी लेने के लिए हम थोड़ा सा क्लॉट को सेंट्रीफ्यूज करते हैं। जब सेंट्रीफ्यूज करेंगे तो आपको पता है कि सारे जो भी उसके साइड वाइज जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो एक जगह असेंबल होना शुरू हो जाएंगे। ग्रेविटी होती है इतनी, 1500 RPM पे सेंट्रीफ्यूज मशीन जो है वो चल रही होती है, या 2500 RPM वाली भी होती है। जब इतनी तेज जो है वो सर्कल करेगी तो सारे के सारे जो मटेरियल हैं उस ब्लड के अंदर वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, वो एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे और फ्लूड हमें मिल जाएगा। लेकिन जरूरत इस वजह से कि उसके अंदर कोई RBC नहीं आना चाहिए, उसके अंदर कलर नहीं आना चाहिए, क्योंकि सीरम के अंदर सिर्फ एंटीबॉडीज हो और कोई चीज ना हो, बाकी एनालिसिस तो बाद की बात है, इसलिए उसको हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं। और अगर आप इतने एक्सपर्ट हैं तो आप इसको वो सिंपल जो फ्लूड है उसको इंजेक्शन के साथ सक करें, उसको एफ एन ड्रॉप ट्यूब के अंदर डालें तो आप देख सकते हैं। ये जो मैं बार बार एफ एन ड्रॉप ट्यूब का नाम दे रहा हूँ, ये आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि ये ट्यूब्स कैसे होती हैं, कुछ चीजें मैंने आपको बतानी नहीं है, वो आपने खुद देखनी है। गूगल पे आप जो है वो सिंपल सर्फिंग कर सकते हैं कि एफ एन ड्रॉप ट्यूब्स जो है ये क्या चीज है, क्या बुला है ये, इसके अंदर हम सीरम या प्लाज्मा को लेते हैं, ठीक है। और अगर आपके अगर आपके अंदर इतनी हिम्मत है, इतनी आप समझने करेज है, तो आप ये अपने ऊपर भी परफॉर्म कर सकते हैं, जस्ट टू चेक, जस्ट टू प्रोसीड और कलेक्ट द सीरम और द प्लाज्मा, ठीक है। उसका प्रोसीजर मैं आपको बता देता हूँ, आप किसी भी जो आपके घर में अगर कोई डॉक्टर है या वैसे है तो आप अपनी वेन को पंक्चर करवाएं, ठीक है, 2 ml ब्लड निकलवाएं सिर्फ सिर्फ, और 2 ml ब्लड जो है वो आप, अगर आपने प्लाज्मा लेना है तो आपके पास एंटी कोगुलेंट कोटेड ट्यूब्स मौजूद हैं बाजार के अंदर, वो मिल जाती हैं, आप उस ब्लड को उसके अंदर ही कलेक्ट करवाएं तो आपको प्लाज्मा मिल जाएगा थोड़ी देर बाद। अब अगर आप चाहते हैं कि मैंने सीरम लेना है तो जो ब्लड सिरिंज के अंदर आएगा 2 ml 3 ml, वैसे तो आपको 5 ml चाहिए होगा, तो टेस्ट ट्यूब में लें उसको 45 डिग्री एंगल पे, आजकल थोड़ा सा मौसम
जो है वो ठंडा है, तो धूप के अंदर रख दें तो 15 to 20 मिनट्स के बाद देखें, और उसको डिस्टर्ब नहीं करना कि हवा चल रही है और वो टेस्ट ट्यूब हिलती रही है। अगर आप हिलाएंगे तो वो क्लॉट प्रॉपर नहीं बनेगा, क्लॉट प्रॉपर नहीं बनेगा तो सीरम में ब्लडी आएगा, और घर में आपके सेंट्रीफ्यूज मशीन तो है नहीं कि आप उसको कर लेंगे, तो आप घर के अंदर भी आप सीरम निकाल के देख सकते हैं, या अगर नहीं है तो आप देयर आर प्लेंटी ऑफ डायग्राम, प्लेंटी ऑफ वीडियोज आर अवेलेबल कि आप उसको देख सकते हैं और उसको यूटिलाइज कर सकते हैं और अपने नॉलेज को फ्रेश कर सकते हैं। जी एनी क्वेश्चन? सर जो आपने बताया था कि हम एंटीकोगुलेंट को ब्लड में अगर ज्यादा डाल देंगे तो इससे क्या नुकसान हो सकता है? ब्लड सेल की बेटे हिमोलिसिस हो सकती है, क्रीनेशन का मतलब होता है ब्लड सेल की वो कांटे निकल आएंगे, उसको कांटों की तरह का सेल हो जाएगा, सेल छोटा हो सकता है, सेल फट सकता है, हिमोलिसिस हो सकती है उसकी, डिस्ट्रॉय हो सकता है। जब आप कलेक्शन ऑफ ब्लड की जो है या प्रिजर्वेशन की असाइनमेंट बनाएंगे तो ये सारी चीजें आपको नजर आएंगी, आप ये लिखेंगे कि क्या हो सकता है उसके अंदर। अब आप जो हैं वो माशाल्लाह फिफ्थ सेमेस्टर में हैं, तो आप आपकी आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो स्पून फीडिंग कम करनी है, कम अज कम मैंने तो कम करनी है, बाकियों का मैं कुछ नहीं कह सकता, ताकि जो आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है ना वो आप लोगों में कम हो। आर्थराइटिस इज इक्वल टू हड हरामी। Any question? Any suggestion? सर आपने एक क्वेश्चन है बस लास्ट। नहीं बेटा पूछते रहें, हमारे पास बड़ा टाइम है जब तक है जाम। जी सर आपने बताया था कि जब विंटर सीजन होता है तो बॉडी टेम्परेचर मतलब लोअर होता है, तो उसमें सर आपने कहा था कि सीरम कलेक्ट करते हैं, एक सीरम आई थिंक 10 मिनट का बताया और एक बेटा मैंने ये बताया था, मैं आपका क्वेश्चन समझ गया हूँ, टाइम लगता है, क्यों टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ये जो कोगुलेटिव सीरीज होती है जिसकी वजह से कोगुलेशन होनी है या नहीं होनी, तो हमें तो कोगुलेशन चाहिए, तो टेम्परेचर जितना कम होगा ना उतने जो फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं कोगुलेट करने के लिए वो जो है अपना काम उसी लिहाज से करेंगे, जितनी देर से कोगुलेशन बनेगी या क्लॉट बनेगा उतनी देर से सीरम निकलेगा, जितनी जल्दी कोगुलेशन हो जाएगी उतनी जल्दी सीरम निकलेगा, डेफिनेटली टेम्परेचर डिपेंडेंट है। गर्मियों में ये 5 मिनट के अंदर आ जाएगा, ये मैं आपको जर्नल कॉन्स्टेंट चीजें, ये वेरी कर सकता है, सर्दियों के अंदर 10 मिनट भी लग सकते हैं, 15 मिनट भी लग सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर प्रोसीजर, द साइज ऑफ द टेस्ट ट्यूब, अमाउंट ऑफ द ब्लड एंड द एंगल ऑफ द ब्लड टेस्ट ट्यूब, कि आपने किस एंगल पे रखा है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आप वो टेस्ट ट्यूब हिलती तो नहीं रही बीच में, उस पर डिपेंड करता है, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है ये। और सेंट्रीफ्यूज हम इसलिए भी कर लेते हैं कि हमें जल्दी जल्दी, हमने अगर सर्च का काम करना है और हम वेट करते हैं कि जनाब हमारे पास 100 टेस्ट ट्यूब हैं और हमें सीरम चाहिए, तो डेफिनेटली हम थोड़ा थोड़ा देर बाद देखते रहेंगे और उसको पकड़ के सेंट्रीफ्यूज जल्दी जल्दी करेंगे ताकि हमने अपने एनालिसिस की तरफ पहुंचे, उधर हम इतना वेट नहीं करेंगे, लेकिन अल्टीमेट जो है ना वो इसी तरीके से जो है वो अच्छे तरीके से सीरम निकलता है। एनी अदर question, anything you want to share or ask, the forum is open for discussion. Bilal aapne tender send kar di mujhe mere personal whatsapp pe? No sir abhi karne laga. Haan bata sir, is wale ki bhi leni hai ya sirf pehle wale ki jo li thi wahi send kar di? jo pehle aaye the unki tenders mujhe bhej do, bas baat khatam. मेरे ब्रेक होने से पहले जो 40 मिनट्स के बाद मैं ब्रेक में, उससे पहले जो आपने खींची है वो मुझे भेज दो, तेरा ईमान तेरे नाल हो, भेजने लगा हूं, तू डिग्री करने तो बाद भेजनी, भेज दिए सर, थैंक यू। आई तो कोई नहीं, आ गई है सर, चलो रस्ते में ठंड है ना आ जाएंगे। और सर अभी वो नहीं हुई, मतलब ठंड हुई ना, थोड़ा स्लो है शायद, चलो कभी ना कभी तो आ ही जाएगी। अच्छा एनी हाउ ओके दी क्लास, हैव अ नाइस डे, थैंक यू वेरी मच फॉर योर प्रेजेंस, गुड बाय, अल्लाह हाफिज सर, मैं खुश हो गया, अल्लाह हाफिज सर, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज सर, अल्लाह हाफिज सर, ओके सर, अल्लाह।